हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं आपके लिए दिवाली स्पेशल डेकोरेटेड आइटम पार्ट 2 लेके आई हूँ। फर्स्ट आइटम 3 पीस में है। इसमें गोल्डन कलर में लीफ बनी हुई है। यह मैंने 126 रुपीज़ में परचेज़ किया है और गाइस मैंने इसका प्राइस स्क्रीन पे शो कर दिया है। सेकेंड आइटम आयरन में है। यह टी लाइट शो पीस है। इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और ये मुझे दिवाली स्पेशल ऑफ़र में 390 का मिला है। गाइज़ अगर आपको मेरे शॉर्ट्स पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू, बाय एंड हैप्पी दिवाली।